देखिए हमिंग बर्ड्स कितने अच्छे से टहनियों पे उड़ उड़ के बैठ रही है, इधर से उधर उड़ रही है। और इस चिड़िया की सबसे बड़ी खासियत है कि ये आगे की ओर भी उड़ सकती है और पीछे तरफ भी उड़ सकती है। और ये सबसे छोटी चिड़िया होती है, द स्मॉलेस्ट बर्ड, हमिंग बर्ड।